अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। आज हम आपके पास एक सिंपल सी रेमेडी लेके आए हैं जो खांसी के लिए और निमोनिया की बीमारी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेमेडी। हमने 1 इंच अदरक लिया है, इसको अच्छे तरीके से ग्रेट कर देंगे, कद्दूकश कर लेंगे ग्रेटर की मदद से। ये घर की ट्राई की हुई रेमेडी है, 100% वर्क करती है। जब भी हमारे घर में किसी बच्चे को नज़ला या ज़ुकाम हो जाता है, नमूनिया हो जाता है, तो हम ये रेमेडी उसको तैयार करके देते हैं और अल्लाह के फजलो करम से वो ठीक हो जाता है, सिर्फ 1 या 2 दिन के अंदर अंदर। इनको थोड़ी थोड़ी चीज़ों से, धूल मिट्टी से एलर्जी हो जाती है और अचानक से खांसी हो जाती है, उनके लिए तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद रेमेडी है। देखिए, अदरक हमने ग्रेट कर लिया है। अब हमने एक जाली का कपड़ा लिया है, उसमें अदरक डाल देंगे हम सारा और उसको अच्छी तरीके से निचोड़ लेंगे, मतलब स्क्वीज़ कर लेंगे। ठीक है, देखें माशाल्लाह बिल्कुल प्योर पानी लिया है हमने। 1 चम्मच हमने काली मिर्च ली है, साबुत काली मिर्च लेंगे आप और उसको घर में दुरदरा सा खुद ही कूट लेंगे। 1 चम्मच शहद लेंगे और इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे हम। देखिए, जब तक मिक्स करेंगे इसका कलर जैसे ही चेंज हो जाएगा तब आप इसको यूज़ करेंगे। आधा चम्मच सुबह और आधा चम्मच शाम को बच्चों के लिए, 1 चम्मच बड़ों के लिए सुबह और 1 चम्मच शाम। देखिए, ये रेमेडी आपको बहुत ही फ़ायदा देगी, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए एक दफ़ा। आपको इंशाल्लाह अल्लाह के करम से आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। सिर्फ 2 दिन के इस्तेमाल के साथ ही आपकी सेहत को शिफा मिलेगी। और इसके साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।